क्या हुआ? शेयरिंग बहुत ज्यादा बढ़ रही है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। टोटल शेयरिंग अभी तक 107 है यार। 149 ठीक है भाई। 2500 डन कौन लिख रहा है? हमारी इसमें देखो कितने पीस पड़े हैं। 2500 वाले के 2500 वाले निकालो कितने, जिसके कमेंट आते हैं आपको दे दिया। 2500 रुपए पहला आर्टिकल आपके सामने, राजवाड़ी ओरिजिनल आपके सामने। कितने ये बतिए निकले? ठीक है 1 2 3 4 5 पीस है भाई। 5 पीस अवेलेबल है। 2500 में जो डन करेगा कमेंट में बताएंगे जल्दी जल्दी भाई। पहला आर्टिकल आपके सामने, दूसरा आर्टिकल भी निकालो, सारे एक साथ कर लो क्वांटिटी के साथ ना। 2500 रुपए जो ले लो। बहुत प्यारी चीज देखो यहाँ से देख लें। अच्छा इसका मैं पहले लॉक सिस्टम भी देखूं, मुझे खुद समझ में आया। ये चूड़ी वाला है, ठीक है। ये इस तरीके से खुलेगा, ये आपने इसका यहाँ से लॉक चूड़ी खोलनी है। एक और निकला है, ये तरीके से चूड़ी खुलेगी और फिर आपने ये इस तरीके से डन करना है, ठीक है जी। ये आपके सामने आ चुका है भाई। चूड़ी इस तरीके से लगी है इसमें, बहुत ही प्यारा आइटम है। ये देखिए भाई, बहुत शानदार लुक है। 2500 रुपए कमेंट में डन होंगे, ठीक है। अब्दुल वाला बेटा यार कमेंट कर भाई। कम प्राइस के यार, कम प्राइस का कुछ भी नहीं होगा मेरे बहनों। अगर आप लोग बोले कम प्राइस में सेट पे ये राजवाड़ी ओरिजिनल सब वेबसाइट पे अपलोड होने वाले। 2500 रुपए ओरिजिनल गोल्ड रेट होते भाई। ये ब्लैक में होते। दूसरा आर्टिकल आ गया बेटा, जाओ वाला 2500 वाले आ गए। 2500 रुपए वाले यहाँ पे रख दिए, यहाँ पे मैंने भाई, ठीक है भाई। 2500 रुपए वाले आ गए। इसके बाद हमारे भाई ने दिया ये वाला, ये 3500 वाला नंबर 3500 वाला 3500 वाला देखिए भाई, बहुत शानदार है। इसमें स्क्रू वर्क किया, जिसका स्क्रू इस तरीके खुलेगा, आप देख लें। तो आप छोड़ बेटा, इसके स्क्रू ये लग रहा है, ये गोल घूमता है यहाँ से गोल घूमता है। 3500 देख लो भाई, जिसको चाहिए 3500 में ओरिजिनल पीस है बिल्कुल। हां मैं हां निकल लेता थोड़ा बहुत ऊपर हो गया ना, बहुत ऊपर हो गया वाला भाई ना। अब बिल्कुल परफेक्ट आ गया, ठीक है भैया। ये आपके सामने 3500 वाला बताइए किसके डन करना है। 3500 वाले कितने वाले चलेगा? 3500 वाले में 3 पीस हमारे पास। 3500 वाले में 3 पीस हैं भाई, आप देखते जाओ, डन कराते जाओ। लाइक कर दो दोस्तों, यार मेरा प्लान है। एक डन हो चुका, के पास डालो। ये दो चाहिए, ये दो भाई सिर्फ 3 बचे। 2500 वाले देख लो जिसको चाहिए। क्या हुआ? अच्छा जी देखते हैं भाई। देखिए 2500 दरोश खान का डन करो भाई। दरोश खान का डन करना था। ले ले भाई 2500 एक और डन। दरोश खान देखो जा चुका, ठीक भाई 2 बचे हैं। ठीक है बेटा। ये देखते जाओ आप लोग, जो भी करना है करते जाओ, फटाफट देते जाना, ठीक है भाई। वालेकुम अस्सलाम फरिया, मैंने भी जान लिया, ठीक है जी। अच्छा भाई 3500 वाला दे दिया। कलर खराब तो नहीं होने भाई, कलर बिल्कुल खराब नहीं होता। ये आपका 3 पीस अवेलेबल है। 2500 वाले में मेरे पास जो है ये आइटम एक दफा और देख ले, 2500 लिखिएगा, ठीक है। ये अभी इसके अंदर सिर्फ 2 पीस बचे हैं। सारा अहमद का नाम डालो भाई, सारा अहमद का, सारा अहमद का भी आ गया, ठीक है। 2500 वाले 2 बचे, 3500 वाले हमारे पास बचे हैं, जो भी हैं जो डन करते जाएंगे उनको मिल जाएगा। अच्छा वाला भी दो, एक और लियो फटाफट बेटा। इस चीज का टाइम थोड़ा सा है नहीं, बड़ी मदद के साथ, ठीक है भाई। ये आपको दिखा रहा हूं मैं, एक और आइटम आ गया भाई, बहुत ही शानदार लुक में। और आ चुका है ये देखिए, ये भी 3500 का पेयर है। 3500 का पेयर, कितनी क्वांटिटी अवेलेबल है इस चीज को कोशिश करो, ये आप इस तरह लगे, ठीक है। मुझे 3500 वाले में 4 पेयर अवेलेबल है। 3500 डन किया हम देखिए, ठीक है। 3500 इफ्रा शेख ने बोला एडिंग कर दो भाई। व्हाट्सएप पे आंसर नहीं भी नहीं देते, आ जाएगा ना, आ जाएगा व्हाट्सएप पे आंसर। 35 वाला वाला देखिए भाई, ये जिसको भी चाहिए 3500 3500 रुपए अवेलेबल, बहुत शानदार आइटम है, ठीक है जी। जल्दी आए जल्दी आए, वही बात आ गई 3500 रुपए ओरिजिनल राजवाड़ी देख लो भाई। फिर ये आइटम आपको बाद में मिलना मुश्किल होगा, वेबसाइट पे अपलोड हो जाएंगे, उसके बाद मिलना मुश्किल हो जाएगा, ठीक है जी। हमें भी हां भाई, किसी को नहीं मिलना, हां यही बात है। मेरे बैक के होगा तुम्हारे बड़े। अच्छा ये आ गया, ठीक है। पुराना ये आगे लाइव पे आ जाए, ठीक है। बोलिए 35 वाले देखिए भाई, ये भी 3 अवेलेबल है, 4 अवेलेबल है। 3500 वाली 4 अवेलेबल है, ये जिसको चाहिए मिल जाएंगे, ठीक है। ये वाले दो बेटा, ये मिलेंगे आपको 3000 रुपए के, ठीक है। 3000 रुपए मिलेंगे भाई, ये देखना 1 2 3 3000 वाले 3000 वाले बताइए किसके करना है। ये सिंगल नहीं मिलेगा भाई, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। कलर की गारंटी है, सिंगल ही पेयर होते हैं, ठीक है। ये डन करिए, जिसको चाहिए जल्दी बताओ। 3000 रुपए 3000 रुपए भाई, 2 3 पीस 4 अवेलेबल है, 3000 रुपए भाई। 3000 यार, दुपट्टा नीचे 3000 वाला है, ठीक है भाई। ये 3000 रुपए मिलेंगे, देख लो अभी बता रहा हूं। इसके प्राइस बताओ 3500 बताएगा, 3500 वाले कॉल काट दो, ठीक है। जो चला भाई जल्दी बताइए मुझे, मोबाइल में काटना सब पे जाएगा 3000 रुपए। चलो थोड़ा सा उधर करो, थोड़ा उधर करो। आपको मिलेगा 3200 रुपए मिलेगा वाला 3200 लगाओ बेटा, 3200। वालेकुम अस्सलाम मेरी बहन, वालेकुम अस्सलाम। 3200 बताइए, 3200 बताइए मुझे भाई। बेटा नीचे गिरा दिया आपने, ओके नया बन जाएगा। तो 3 बार में ही पॉलिश हो जाएगा यार। भाई कौन उल्टे सीधे कमेंट कर रहा है, नया शहजादी कौन है क्या? ये आगे आप लोगों के सामने भाई, बहुत ही शानदार आइटम है। 3500 रुपए में डन कर लेगा, ठीक है भाई। 3500 रुपए में डन करें इसको जल्दी से फटाफट, जिसने भी डन करना है भाई, ठीक है भाई। 3500 रुपए ओरिजिनल राजवाड़ी 3500 बेटा, बनाइए जल्दी से, ठीक है। 3500 रुपीज। एक और आइटम बहुत शानदार लुक में भाई, ये भी देख लो, ठीक है भाई। ये आ गया, ये देख लो, तो भी चाहिए भाई ओरिजिनल में। ये भी एक आइटम मेरे पास अवेलेबल है। 3500 वाला आ गया बेटा, लाइव वाला भी दे दो। 3500 में ये आइटम भी आ गया, हाँ ये भी है ना, ये भी अलग है। इसकी क्वांटिटी कितनी है? मैं क्वांटिटी छोड़ो, डिजाइन लगा दो। 3500, ठीक है। आपने व्हाट्सएप पे डिटेल दे दी, जिसकी आती जाएगी भाई हम देखते जाएंगे। अच्छा जी, मेरे कमेंट नहीं मिले यार सर, आज जो है ना मेरा कमेंट नहीं खुल रहा है, बड़ा प्रॉब्लम है भाई कुछ, ठीक है जी। मैं वही अभी देख रहा हूँ मसला क्या है, क्यों नहीं कमेंट बोल रहा है, देख रहा हूँ। हाँ ये भी 3500 वाला, 3500 में ये वाला भी, 3500 में ये वाला पेयर है। साइज 3500 वाले आ गया, कमेंट आ गया भाई। साइज क्या है? साइज 2.5 2.5 2, जो आपको चाहिए होगा मिल जाएगा, ठीक है मेरी बहन। 3500 में ये वाला भी, ये भी देखिएगा 3500 रुपये में, देखिए ओरिजिनल पीसेस है सारे, जो भी दिखा रहा हूँ ना आप लोगों को, ठीक है भैया। ये 3200 या 3500 वाला एक और यहाँ लगा देते हैं एडजस्ट करके। ये 3500 वाला एक और जिसको दे रहा हूँ और आ रहे हैं 3000 रुपये का पेयर, ये वाला भी आ गया, ठीक है। ये 3000 में मिलेगा आप लोगों को राजवाड़ी का, ठीक है। ये 3500 वाला एक और यहाँ रखा है मैंने। और कौन से बेटा लाओ, ये कौन से वाले? ये भी 3500 रुपये के देने, बताओ। ये वाले भी देख लो भाई, बहुत ही प्यारे लुक में भाई। ये भी 35 में जाने दो, 3500 रुपये 3500 देख लें, जल्दी जल्दी डन कराते हैं। जो भी आप लोगों को चाहिए शेयरिंग पे हाथ ना रोके भाई, शेयरिंग करते जाएंगे आप लोग, ठीक है भाई। ये भी देख लो, बहुत शानदार लुक में, कि जिसने भी डन करना हो अभी डन कर लिएगा। 3500 रुपये इसके प्राइस है, ये आ गया देख लो, बहुत प्यारा वर्क है, ठीक है जी। ये देख लेगा, बहुत ही प्यारा वर्क है। 3500 रुपीज़ में मिलेगा, लॉक वाला आइटम है, ठीक है बेटा। हर चीज़ एक चीज़ चेक करके भिजवाओ, जिसका जो 3500 रुपये में एक आपके लिए ये वाला आइटम भी आ गया, ठीक है जी। ये भी आ गया, ला भाई ये भी दिखा दो। चलो ये भी 3500 वाला लगाओ, 3500 वन मोर आर्टिकल, देखिए भाई मेरे कमेंट, हाँ जी कमेंट शो हो गए मेरे पास, बहुत शुक्रिया। साइज सब मिल जाएंगे आपको इसमें, ठीक है मेरी बहन। ब्रो मैंने व्हाट्सएप दे दिया, व्हाट्सएप चेक कर लो बेटा, ओरिजिनल पीसेस है, ठीक है। ये भी आइटम देख लें, कौन के अंदर है ये देख लो भाई। ये भी 35 का आएगा आप लोग, ठीक है। बंद करके खोलो, बंद करके खोलो बेटा, फाल नहीं है मेरे चांद देखिए। हाँ 3500 रुपये के रेट में ये भी आ गया। जरा मैसेंजर खोल लो, जरा मैसेंजर पे देख लेना जरा अपना, ठीक है। 3500 रुपये का और आर्टिकल, बहुत शानदार लुक है भाई, ओरिजिनल पीसेस।
ठीक है 35 बिल्कुल 3500 में देख लो भाई, ये जिसके भी हैं अपने डन आपने व्हाट्सएप पे जाके करना। 3500 एक और आ गया, ठीक है बेटा। 3500 वाला ये मैं रखूंगा पे भाई, ये भी आ गया, बहुत सारे हो गए माशाल्लाह से। ऊपर करो थोड़ा थोड़ा, मैं डन करिएगा भाई। पेयर 4000 का ये देखिए, मैं एक भी बेच सकता था, लेकिन ये जिस तरह की जो चीज़ है उस नौयत का आपको माल मिलेगा, ठीक है भाई। ये देख ले भाई, जिसको भी चाहिए आप लोगों को मिल जाएगा 4000 रुपये का पेयर। ये देख लेगा 4000 रुपीज़, ये देखो बहुत शानदार लुक में आ गया भाई। 4000 रुपीज़ में डन करें इसको जल्दी से, जो भी डन कर रहा है। थैंक यू सो मच भाई। 4000 में बहुत सस्ते हैं, ये 9000 रुपये के बिक रहे हैं। इंडिया से भी हमारी क्लाइंट ने मंगाए इस तरह के, तो तकरीबन उनको पड़े 12 से 13000 रुपये का पेयर। सस्ते तो इंडिया में नहीं मिलते। नहीं मिलेंगे। ठीक है भाई, ये ले 4000 रुपये के रेट में। बोला थोड़ी देर में कौन है भाई, ये 4000 रुपये के रेट में। हाँ 2 मिनट बंद कर देना भैया, 2 प्लेट अंदर खिला कहना बात है थोड़ी देर में आप, ठीक है। ये भी डन करें भाई, जिसको भी चाहिए, बहुत शानदार लुक में जी, ठीक है। 3500 रुपये, 3500 रुपये में ये भी आ गया ना, थोड़ी देर में पैसे दे रहा है। 3500 रुपये, ठीक है बेटा, ये भी आ गया। ये वाला आपने खोला नहीं था अभी, 3500 रुपये लगा इसका बेटा। 3500 में वाला भी लगाऊँ, ये वाला नहीं आया, आ गया नहीं वाला आप लोगों को 4000 रुपीज़ में। ये वाला, ये 4000 रुपीज़ का पूरा हाथ का बड़ा वाला है, 4000 में, ठीक है। 4000 पीकॉक बना हुआ है, बहुत शानदार लुक में भाई। 4000 रुपये में कमेंट के अंदर डन कराते जाए और अपना सिटी लाजमी बताएं, जो भी लाइव देख रहा है भाई हमारा। 4000 रुपीज़ में डन करिए इसको। 4000 ये एक पीस होता है, ये 1 पीस 4000 रुपये का सिंगल नहीं होगा मेरा, एक नहीं मिलेगा भाई। ये पेयर है, वजन इनका कितना है मेरी बहन, नॉर्मल वजन इनका इतना वजन डिजाइन है। ये एक और आ गया 4000 वाले में। तुम्हारे ऊपर करो बेटा, बैंगल ऊपर करो, खाना पीना बाद में करो जरा बेटा। 3500 रुपये आ गया, एक आ गया 4000 रुपये में। एक ये वाला भी देख ले भाई, 4000 रुपीज़ में ये वाला गया 4000 रुपये। ऊपर करो, बातें कम करो बेटा, बातों का ध्यान दो, ठीक है भाई। ये देख ले बहुत शानदार लुक में 4000 वन मोर। ये पूरा हैंड कप है, ये हाथ के इस तरीके से आएगा, पूरा बड़ा वाला है भाईजान। बहुत चीज़ें अभी, बहुत चीज़ें बाकी हैं। ये आगे यहाँ पे नहीं खोलो नहीं, उनको तू खोल लो आप बार बार। ये भी देख लो 4000 रुपीज़, पूरा सिंगल पीस होता है ये। 8000 रुपये के दो हैं, ये 8000 के दो हैं। सेट उठाओ, ये वाला पैक करके रखो। ये वाला आपने मुझे के सिंगल पीस है 3500 वाले, ये आपको एक पीस मिलेगा, ठीक है, जिसके प्राइस है 4000 रुपये। अगर इसका पेयर बोलेंगे तो 8000 रुपये का पेयर आप लोगों को मिलेगा भाई। ये देख लो, ये ऐसे आइटम आपको इजीली नहीं मिलेंगे। सुमाइली पीछे कड़े लगाना शुरू करो, अभी आ रहे हैं सस्ते वाले सेट, बहुत शानदार देख लें भाई। 4000 वाला ये आ गया, 4000 वाला पीकॉक भी आ गया, 4000 वाला जी बेटा जी, क्वांटिटी अभी हो गया। चलो इसका माल को क्वालिटी बता बेटा। फर्स्ट आर्टिकल बोलो भाई, इसे कलर अभी आ रहे हैं, इसे कलर दे दो तुम्हारी रेट करें, बिल्कुल दे दे, ठीक है। बहुत शानदार लुक में भाई। ये देखो पहला आर्टिकल, रेट गैस करें कितने का होना चाहिए, रेट आप लोगों ने गैस करना भाई। पीछे के साथ है, ठीक है, ये पीछे के साथ है आइटम, रेट गैस करें, कलर दे दो बेटा, फटाफट सामने। ये चीज भाई एक पीस अभी लगाना, इसमें आ गया मिड ग्रीन कलर भी आ गया भाई। रेट गैस करते हैं, बता दो बेटा, मुझे रेट खुद नहीं बता, मैं आपको पता कर लूंगा बेटा। इसमें मिरर भी मिलेगा आप लोगों को भाई, ठीक है। इसमें मिरर भी आ गया, इसमें मिरर भी आ गया। नहीं भाई तुम करो, मैं आपको बोलूंगा, बात कर लेना बड़ी मेहरबानी, ठीक है भाई। मिरर भी आ गया इसमें, और भी कलर इसके दे रहा हूं भैया मैं। इसमें रेड कलर भी अवेलेबल। रेट आप लोगों ने कमेंट में गैस करना, रेट आप लोग गैस करेंगे कमेंट में, ठीक है जी। जो भी रेट वाले भाई, ये लीजिए सफायर भी आ, न्यू आइटम अभी खोला है, ठीक है भाई। एक बहन ने बोला 800 रुपये, नहीं भाई 800 रुपये नहीं है। मेरे 2 कांटे टूटे हुए थे। 2 तरह के शैंपेन है, ये 2 तरह के शैंपेन है, जो आप लेना चाहें मुझे बता दिए। एक शैंपेन आ गया ये भाई पत्थर में आ गया, एक ये कुंदन में आ गया। 14 तो पहला टॉप फैन है भाई ताहिरा हमारी, थैंक यू सो मच जय है ना। हाँ ये 1250 लगाओ सोमाइल, 1250 रुपये भाई। बहुत शानदार आइटम है, टीका भी इसका बड़ा खूबसूरत है, आप लोग देख सकते हैं भाई। ये इसके आगे मेरी बहनों इयरिंग्स बहुत ही शानदार लुक में, ठीक है भाई। ये आपको मिल रहा है कितने में, 1250 रुपीज़ में मिल रहा है। इसके कलर मैं भी रख रहा हूँ, ठीक है, बहुत शानदार लुक में, ठीक। मिरर ग्रीन शैंपेन, और इसमें आ गया भाई आप लोग के लिए शैंपेन सफायर रेड, ठीक है भाई। 3, 6, 7, 8 और ये आगे 9 कलर है ऐसा भाई। न्यू वाले कंगन दिखा भाई, अभी आपने ज्वाइन करा, अभी आपको सब मिलेगा इंशाल्लाह। अभी आपको दिखाएंगे, अभी बहुत वैरायटी जो लेट इस वाले का बताना 1000 रुपये का, ठीक है। अच्छा भाई एक और आइटम अभी आया है, ये बहुत ही शानदार, चौकर भी बनेगा, ग्लूबन भी बनेगा। ये इसके इयरिंग है, ये इसका टीका, 1000 रुपीज़ इसकी प्राइस है भाई। ये देख लो, बिल्कुल लेटेस्ट डिजाइन अभी गई, ठीक है भाई, 1000 रुपीज़ में। इसमें मल्टी कलर अवेलेबल है, इसके कलर अभी डार्क जिंक में है भाई। सब चीज़ दिखाऊंगा, इसके कलर देखिएगा मेरे बहन, जो आपको कलर चाहिए कलर देखिएगा। इसमें आपको पिंक कलर भी दिया जा रहा है, ठीक है। इसमें आपको सफायर कलर दिया जा रहा है, इसमें आपको शैंपेन, इसमें आपको ब्लैक, 4 कलर इसमें आ गए, ठीक है भाई। इसके 4 कलर आ गए, ग्रीन है, फिरोजा है, ग्रे है, डार्क ग्रीन कलर है, ये तमाम इसके कलर आ चुके हैं बेटा। आप छोड़ दे इसको, कोई मतलब बेटा, वहां से आप ठीक है भैया।